पेचीदा गुत्थी जब पेश की जाए, समझ भी चक्कर खाकर गिर जाए। सुलझने पर नादानी के हाथों अक्लोमंदी काबिलियत मात खा जाए। पानी की बूंदों का गिरना, सर में दर्द उठना, बारिश के आने से पहले किसी एक को इसका इल्म होना। ये तो यूं हुआ कि आपकी बीमारी किसी दूसरे के मर्ज का इलाज बन जाए। आज की कहानी। मैं यहाँ पर बिना नाम लिए, जगह का जिक्र किए बिना मेरी दिलचस्पी और नज़रिए को पेश करना चाहूँगा। किस्सा ये है कि एक महिला को अंदेशा होता है कि जब जब उसके सर में दर्द उठता है तो आसपास के इलाकों में बरसात होती है। पहले पहल उसे लगा कि वहम है, लगा बिना मतलब बात पर तवज्जो दी जा रही है। कभी ऐसा हुआ है कि सर में दर्द उठे और ये संदेशा हो आने वाले बारिश के मौसम का। इस कहानी का शीर्षक भी यही है। इस महिला ने इन वाक्यों को दर्ज करना शुरू कर दिया। हर बार दोस्तों, आस पड़ोसियों को इत्तला देती। करते करते कुछ हफ्ते बीत गए। बात पक्की होने लगी। सभी हैरान थे पर मानने को मजबूर थे। शक कभी खत्म नहीं हुआ। कुदरत के सक्रिय होने की बात को स्वीकार किया। अब महीनों बीत चुके थे। उस महिला को अब यकीन आता चला जा रहा था कि उसके सर के दर्द और बारिश होने के बीच कोई तालमेल है। ज्यों-ज्यों पीड़ा कम ज़्यादा होती, पानी की बौछारों में भी कमी तेज़ी महसूस की जाती। मेरा नज़रिया, मेरी दिलचस्पी का नतीजा। जब मैंने पहली बार इस खबर को सुना था तो कुदरत और इंसान के बीच के फासले को कम होता पाया था। उसी क्षण मैंने तय कर लिया था कि उस महिला के पास कोई अतिरिक्त शक्ति या देन नहीं है। ये हर उस इंसान के बस की बात है जो कभी ऐसा कुछ होने पर अपने आप को साधारण मानकर चलते हैं और उसी वक्त खुद को नहीं, स्थिति को गंभीरता से लेते हुए उसके पीछे की सोच को समझने की कोशिश करते हैं। वाक्य छोटा हो या बड़ा, उसका दायरा एक व्यक्ति तक सीमित हो या 10, हमें पता होना चाहिए कि जब हमारी ज़िंदगी में ऐसा कोई अवसर आता है तो हमारी अतिरिक्त ताकत कौन सी है। कैसे मुमकिन है कि सर की पीड़ा एक जरिया बन जाती है इस
अविश्वसनीय दिलचस्प कहानी का। बात है नज़रिए की, सोच की, देखने की और खुद को काबिल समझने की।